जय श्री सीताराम। आए सुहासन कर प्रभु आबहु पवन कुमार। हमें आरंभ हर कथा तुम निर्वाहन हार। राम कथा के रसिक तुम भक्ति राज मति धीर। आए सुहासन लीजिए तेज पुंज कपिवीर। रामायण तुलसी कृत कहु कथा अनुसार। प्रेम सहित आसन गहूँ आबहु पवन कुमार। लाल देह लाली लसे अरुधर लाल लंगूर। वज्र देह दानव दलन जय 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 कपिशूर। आइए प्रभु सभी अपना अपना स्थान ग्रहण कीजिए। श्री जय श्री सीताराम। भलो भलाई पे लहि रामा लहई निचाहि नीच सिया रामा। सुधा सराहूं अमर तरामा गरल सराहूं मीच सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृता की सराहना अमर करने में होती है और विषय की मारने में। खले अगे अगुण साधु गुण गाहा उभय अपारे उदति अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए गनि गुण दोष वेद विल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना विधि प्रपंच गुण अवगुण जासाना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू अमय सुजीवन माहुर मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा लक्ष्य लक्ष्य रंग अवनीशा। काशी मग सुर सरि क्रम नासा मरि मारव महि देव गवाशा। सरग नरग अनुराग विरागा निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात साधु असाधु सुजाति कुजाति दानव देवता ऊंच नीच अमृत विष सुजीवन सुंदर जीवन मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता रंक राज्य काशी मगध गंगा कर्म नाशा। मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई स्वर्ग नरक अनुराग वैराग्य ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय रामा विश्व कीन करतार सिया रामा। संत हंस गुण गाहि पहि रामा परिहरि बारी विकार सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता तब तज दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरी आई भले प्रकृति बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारि हरिजन जिमिले ही दलि दुख दोष विमल जसु देही। खलहु करहि भली पाउ कुसंगु मिटई न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुबेश जग बंचक जेऊ बेस प्रताप पूजय अहि तेऊ।
उगरहि अंत न होहि निबाहु, काल ने मिजिमि रावण राहु। जो वेशधारी ढंग है उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूछता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निपटा, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कि यहु को बेश साधु सन मानु, जिमि जग जाम बनते हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लो कहीं वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेना भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवन और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते भी हैं। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, की चही मिलहि नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति कारक होई, लिखे पुराण मंजू मसी सोई। सोई जल अनल अनल संघाता, होई जलत जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वहीं धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत में जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह वे सज जले पवन पट रामा, पाई को जोग सुजोग सिया रामा। होई को वस्तु सुवस्तु जग रामा, लखई तो लक्षण लोग सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। जैसे चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाक दुहु रामा, नाम वेद विधि कीन सिया रामा। शशि शोषक पोषक समझि रामा, जग जस अप जस दीन सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश ही दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत रामा, सकल राम मैं जान सिया रामा। बंदे सबके पद कमल रामा, सदा जोरी जुग पानी सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उनके सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग रामा, प्रेत पितर गंधर्व सिया रामा। बंदहु किन्नर रजनी रामा, कृपा करहु सब अर्व सिया रामा। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी। सिये राम मैं सब जग जानी, करऊं प्रणाम जोरी जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वदेज अंडज उद्वज जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीता राम मैं जानकर मैं दोनों को हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानी कृपा कर किंकर मोह, सब मिल करहु छाण छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोसे मोहि नाही, ताते बिनह करहु सब पाही। मुझको अपना दास बनाकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करण चहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा।
सूझ न एकहु अंग उपाऊ, मन मति रंग के मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन में बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीचे ऊंचे रुचि आछी, चहु अमे जग जुरई न छाची। क्षमहि सज्जन मुरी ठिठाई, सुनहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाहे बड़ी ऊंची है, चाहे तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती कांच भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहे तो तरी बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरुमाता। हंसी हई कूर कुटिल कुबचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है और उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोषी पराये लगते हैं, हंसेंगे। निज कवित्त के लाग ननी का, सरस होए अथवा अति फीका। जे पर भनति सुनति हर साही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाड़ी बढ़हि जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखि पूर विदु बाढ़हि जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य या देखे जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। बोलो सियापति रामचंद्र की जय।